जी हाँ, अकाल ट्रक एंड ट्रेलर सेंटर विनिपेग कैनेडा जेडे हर तरह दी मेजर ते माइनर ट्रक एंड ट्रेलर रिपेयर कर दी है, डीओटी सेफ्टी इंस्पेक्शंस कर दी है। ए हर तरह दी ब्रेका दे काम तो लेके सस्पेंशन, टायर इंस्टॉलेशन, इलेक्ट्रिक एंड डायग्नोस, रीबिल्ड ट्रांसमिशन, डिफरेंशियल ते क्लच जॉब्स, ऑयल चेंज, हर एक काम बड़ी तसल्ली नाल कर दे है जी। ए MPI अप्रूव्ड ने और हाँ, ए सीजनल सर्विसेज भी प्रोवाइड कर दे है। 24 घंटे 7 दिन दी सर्विसेज लाई ते वधेरी जानकारी लई कॉल करो 204-409-2000 या फिर कॉल करो 204-770-0460। ओए मेरे वीर, मैनू बस एक गल दस दे भी आ जेडी तू ट्रैवलिंग करदा ते ओदे तो बाद फ्रेश रहना, एदा राज की है? एदा राज है अर्लिंगटन फ्यूल स्टॉप। अर्लिंगटन फ्यूल स्टॉप 1801 पाइनियर स्ट्रीट हाईवे एग्जिट 208 ते, जिथे तुहानू फ्री कॉफी, फ्री फैक्स सर्विस, फ्री ट्रक पार्किंग, रोटी, ठेका, लॉन्ड्री, शावर ते ट्रकां दा होर भी सामान आसानी नाल मिलेगा। हुणे कॉल करो 360-652-6066 यानी 360-652-6066। ए दो लोकेशनां तो सेवावां प्रदान करदे ने। सेकंड लोकेशन लॉस्ट हिल ट्रैवल सेंटर 14814 एलोम स्ट्रीट लॉस्ट हिल्स। फोन नंबर 601-797-2354। ट्रकिंग वाले वीरो ध्यान नाल सुनो, ट्रक जिद्दां दा भी चलाउंदे हो मैनुअल जां ऑटोमैटिक, क्विक ट्रक ल्यूब चेते आही ना रखियो। ट्रक दी बढ़िया सर्विस लई क्विक ट्रक ल्यूब। लो जी तीजी लोकेशन भी खोलती है, एग्जिट 579 फ्रॉम हाईवे 401 इन नैपनी। आहो जी, कोई अपॉइंटमेंट नहीं, ड्राइव थ्रू फैसिलिटी, एग्जिट 579 फ्रॉम हाईवे 401 इन नैपनी। क्विक ट्रक ल्यूब द वन स्टॉप शॉप, 519-622-0660 या quicktrucklube.com। QTL, बिकॉज वी केयर। ਸ਼ਮਾਦਾਨ ਰੇਡੀਓ ਪੰਜਾਬ ਟੋਡੇ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ਮਾਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦਾ ਮੁੜ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ ਜੀ, ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵਕਤ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜੀ ਸੀਨੀਅਰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸਰਦਾਰ ਬਖਤੌਰ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ। ਸੋ ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ਮਾਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਜੀ। ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ, ਖਬਰਾਂ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਨੇ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਭਾਣਾ ਵਰਤਿਆ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਾਮਲਾ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਦੇ ਕਤਲ ਕਾਂਡ ਦੇ ਲਈ ਨਿਆਇਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਾਂਚ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਗਠਨ ਕਰਨ ਦੀ ਇਹਨੇ ਤਿਆਰੀਆਂ ਖਿੱਚ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ? ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸਪ੍ਰੀਤ, ਕਹਾਣੀ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਹੇ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ ਹੋਵੇ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰ ਹੋਣ, ਆਮ ਲੋਕ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸਦਮੇ 'ਚ ਸੀ ਜੀ। ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਸਦਮੇ 'ਚ ਸੀ ਉੱਥੇ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਫਾ ਸੀ, ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਘਟਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਘਟਾਉਣਾ ਹੀ ਗਲਤ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਕਾਰਨ ਉਹਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਸੀ, ਦੂਸਰਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਪਾਪੂਲਰ ਬੰਦਾ ਸੀ ਜੀ, ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਦੇਖੀਏ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਪੂਲਰਿਟੀ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਚੋਣ ਲੜਨੀ, ਅਤੇ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਇਨਪੁੱਟਸ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਆਈਆਂ ਸੀ ਜੀ, ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਟੈਰੋਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਇੰਟੈਰੋਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਈ ਸੀ ਕਿ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿੱਟ ਲਿਸਟ 'ਤੇ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਕੇਂਦਰੀ ਖੁਫੀਆ ਏਜੰਸੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਬਿਊਰੋ ਹੈ, ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਬਿਊਰੋ ਨੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ 6 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੀ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ 6 ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਕਾਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਖਤਰੇ 'ਚ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨੰਬਰ 1 ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਸ਼ੁਭਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹੀ ਸੀ ਜੀ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਪਸ ਘਟਾਈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਘਟਾਉਣੀ ਹੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ, ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ 8 ਕਰਮਚਾਰੀ ਸੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ, ਘਟਾ ਕੇ 4 ਕਰਤੇ, 4 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਕਰਤੇ, ਅਤੇ 2 ਕਰਨ ਵੇਲੇ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਵਾਇਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਤਾ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀ, ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਸੀ ਜੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਏ, ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਹੈ। ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮਿਸਟਰ ਪਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਿਤਨਾ ਇੱਕ RTI ਐਕਟੀਵਿਸਟ ਹੈ
उन्होंने एक पटीशन दायर की सी कुछ समा पहला। अच्छा जी। उस पटीशन दे राही उन्होंने पूछा सी कि केड़े सियासतदानां नूं किन्नी किन्नी सिक्योरिटी दिती है, उन्होंने नाम वगैरह सारे का सारा कुछ सानूं दस्या जावे। उस वेले जिहड़ा जवाब दिता सी सरकार ने कहा सी कि ये जिहड़े थ्रैटन परसन है उन्हां दी जिंदगी नाल संबंधित मामला है, उन्हां दी जान नूं खतरा पैदा हो सकता है, इसलिए असीं असीं जिहड़ी जानकारी किसी बंदे नूं मुहैया नहीं कर सकते। एक पासे ये गल कहती कि असीं मुहैया नहीं कर सकते, दूजे पासे जिहड़ी हैगी है ये सारी दी सारी जिहड़ी हैगी है इनफॉर्मेशन वो मीडिया नूं मुहैया करवाती। मोरओवर ना सिर्फ मुहैया करवाई सगों सरदार भगवंत सिंह मान जिहड़े पंजाब दे मुख्यमंत्री है उन्होंने अपना जिहड़ा की कहांगे इहनूं आपां सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उहदे ते भी ये गल पा दित्ती सी। इहदे तों परिवार बड़ा खफा सी, सो परिवार ने एक तां ये मंग कीती कि इस मामले दे संबंध विच जिहड़े जिम्मेवार लोग है उन्हां दी जांच होनी चाहीदी है। दूजी गल ये है कि जिहड़ी डी जी पी पंजाब सी जदों इन्हां नूं मीडिया नाल इनफॉर्मेशन सांझी कीती उस वेले उन्होंने कह दिता सी कि ये जिहड़ी हैगी है पंजाब दी गैंगवार दा नतीजा है। गैंगवार किन्हां दी है? गैंगस्टरां दी। जदों असीं गैंगवार कहांगे तां इहदा मतलब है कि दोवें तरहां गुनाहगार, मारन वाला भी ते मरन वाला भी। तुसीं देखो बहुते बारी की हुंदा है, बहुते बारी साडे जिहड़े हैगे पत्रकार भी लिख दिंदे आ, अखबारां वाले भी लिख दिंदे आ, सरकारी मुलाजम भी कह दिंदे आ, सरकारी अधिकारी भी कह दिंदे आ, जदों किते कोई खून खराबा हो जाए उहनूं कह दिंदे आ दंगे। दंगे उदों हुंदे आ जदों दोवें तरह आमणे सामणे आके लड़ाई लड़न। जे एक धिर दे उत्ते हमला करके उहनां नूं नेस तों नाबूद कीता जावे, उहनां दी नसल कुशी कीती जावे, उहनूं असीं दंगे नहीं कहांगे, उहनूं आपां नसल कुशी कहांगे जां एक तरफा जिहड़ा हैगा कतलेआम कहांगे। सो जिहड़ा 1984 च इंदिरा गांधी की मौत तो बाद सिखां नाल होया है उहनूं दंगे नहीं कह सकते आपां, उहनूं आपां सिख कतलेआम कहांगे। यूपी दे विच जिथे कई बार वो बराबर बराबर जदों धार्मिक जुलूस निकलते हैं टकराव हो जाता दोनों तरह के लोग जख्मी होंगे उन्होंने आपां दंगे कहांगे। इस तरीके जिहड़ा हैगा जिहड़ा इहनूं गैंगवार कहना जे दोवें तरह लड़। सिद्धू मूसेवाला किड्डा क वड्डा गैंगस्टर सी? बिल्कुल जी, उह तां इक सिंगर सीगा। जे उहदी आपां देखिए ज़्यादातर जिहड़ी उहदी अप्रोच सी उहदी अप्रोच राजनीतिक सी, पर उह तां नहीं है। हाँ इन्नी गल जरूर है कि जिहड़ा उहनां दा शगन प्रीत सिंह उहनां दा मैनेजर हुंदा सी उहदा नाम जरूर किसे मामले 'च आ गया सी। जे किसी नौकर चाकर का ना आ जाए तो मालिक को सजा थोड़ी दी जा सकती है। बिल्कुल जी। सो उन्होंने इस गल के उत्ते भी परिवार ने इतराज़ किया कि डी जी पी ने जी ये गल कही है, ये डी जी पी अपनी जी मुआफ़ी मंगे जनतक तौर पर। नाल उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी जी घटाई गई है, क्यों घटाई गई है, यदि भी पड़ताल हो, और मर्डर किमें होया, कौन कौन लोग इनवॉल्व है, यदि भी पड़ताल हो। पड़ताल वास्ते उन्होंने वही गल कही कि पंजाब पुलिस के उत्ते सानू इतवार नहीं, जिहड़ी स्पैशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई है इहदे ते सानू इतवार नहीं। इसलिए जरूरी है कि ये जिहड़ी हैगी है जांच ये नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA दे हवाले की जाए, और इहदे विच जिहड़ी हैगी है पंजाब ते हरियाणा हाई कोर्ट दे सिटिंग जज नूं भी जिहड़ा शामिल किया जाए, उहनां दी अगवाई च ये जांच होनी चाहीदी है। सो इहनूं असीं कह सकदे हां कि जांच कमिशन। ये जदों कंडीशन लाती तो इस कंडीशन का नतीजा हो गया, उन्होंने कंडीशन ला के मंगा रख के उन्होंने कहता कि जे साड़ियां मंगा प्रवान नहीं करते तो यह नतीजा की हो कि असी ना यदा पोस्टमार्टम करवाईए तो ना ही असी संस्कार करिए। सिद्धू मूसेवाला सधारण व्यक्ति नहीं सी, वो बहुत वड्डा उहदा नाम सी, और हुण सरकार नूं भी इस गल का पता लग गया कि उह तां किड्डा वड्डा नाम सी जदों समुची दुनिया के विचों लोगों ने उन्हां दे परिवार नाल हमदर्दी जाहर की है, और समुची दुनिया के विचों सरकार ने जां सरकार की मशीनरी ने जिहड़े फैसले ले है इन्हां दी नुक्ताचीनी होण लग पई है। इहदा नतीजा यह होया कि कल कैबनिट की मीटिंग सी, कैबनिट की मीटिंग भी सरकार नूं मुलतवी करनी पैगी। तुसीं इक खबर पढ़ी होनी है, पहलां यह गल आ गई सी कि जिहड़े न्यूली इलैक्टेड MLA है उन्हां नूं ट्रेनिंग देण वास्ते एक या दो दिन का जिहड़ा हैगा समागम होगा, बिल्कुल जी सैशन होगा, उस सैशन के उन्होंने ट्रेनिंग दी जाऊ। अगे बजट सैशन आ रहा है कि तुसी किस तरह जिहड़ा हैगा आचार विहार करना है। जो ये गल आई उन्होंने ये सारा प्रोग्राम सी ते नतीजा यह होगा सरकार नूं वह भी मुलतवी करने पै गए। अज जिहड़ी हैगी है सिद्धू मूसेवाले का संस्कार हो गया, तो संस्कार उदों होया जो पंजाब सरकार ने यह भरोसा दे दिता कि जी ठीक है
असी ये सारा कुछ करने तैयार हाँ। कल पंजाब दे होम सैक्रटरी मिस्टर अनुराग वर्मा उन्होंने एक चिट्ठी लिख दी पंजाब ते हरियाणा हाई कोर्ट नूं कि किसी जज नूं इहदे वास्ते नियुक्त किया जाए, नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नूं इहदे विच इनवॉल्व किया जाऊगा, ये गल भी कह दी। वैसे नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की इनवॉल्वमेंट का इतों तक सवाल है, मेरा ख्याल है भी जे पंजाब सरकार ना भी कर दी वो फिर भी आ जाना सी, क्योंकि इस मामले दे विच कल्ला ये नहीं आप कह सकते कि यह पंजाब के गैंगस्टरां का काम है, ये वो गैंगस्टर भी इनवॉल्व है जिहड़े देश तो बाहर बैठे है, खास करके जो गोल्डी बराड़ का जिक्र करते हैं जिन्हें जिम्मेवारी ली है वह कनेडा च बैठा है, तो जो विदेशी ताकतों के नाल जां विदेशां दे विच बसे हुए लोगों के नाल तारां जुड़ जाए नैशनल इन्वेस्टिगेशन की उत्थे दखल अंदाजी जी करनी बनती है। सो पंजाब सरकार ने जिहड़ा हैगा ये कहता कि असीं सारा कुछ कर लाँगे और ये अमल शुरू हो चुका चिट्ठी लिखण दे नाल ही। मैं समझदा कि जिहड़ियां पहलां गलतियां हुई हैं पहलां हुई गलतियां ये दुरुस्त करन दा एक बहुत वधिया पंजाब सरकार दा फैसला है, क्योंकि बहुत वड्डे पद्धर दे उत्ते लोगों दे विच इहदे खिलाफ रोस सी, विद्रोह सी, और लोग आस करते कि जे इनकेस जे पंजाब सरकार ये फैसला ना लैंदी तां पंजाब सरकार नूं बहुत ही कसूती स्थिति का सामना करना पैणा सी, पंजाब दे विच एक बहुत वड्डी एजिटेशन खड़ी हो जानी सी, जिहड़ी एजिटेशन इस सरकार दे बस का रोग नहीं सी रहना कि इहनूं संभाल सकदी जी। जी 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 जिथे कि सरकार ने हुण इस मामले दे विच जिहड़ा है कार्रवाई करनी शुरू की है, उत्थे ही जिवें कि तुसीं जिक्र किया सुरक्षा का मामला, तो वह खासकर जिहड़ियां रिपोर्टां ने वह बाहर आउणियां, इस सब नूं लैके हाई कोर्ट ने हुण सख्ती फड़ ली है जी। सो हाई कोर्ट वालों की कुछ किया जा रहा है इस मामले दे चुण? देखो जितों तक जसप्रीत हाई कोर्ट की सख्ती फड़न का मामला है, क्योंकि बहुत सारे लोग वो है जिन्हां लोगों की द ग्रेडिश जिहड़ा ग्रेड घटाया है कि पहला वो किस ग्रेड के बच्चे तो अज वो किस ग्रेड च है, बहुत सारे लोग वो है जिन्हें तो सिक्योरिटी बिल्कुल ही ले ली, कई सारे लोग वो है जिन्हें सिक्योरिटी घटाती, इस मुद्दे को लैके भी सिक्योरिटी घटाई क्यों क्राइटेरिया की रखे हुआ है। कल तुम देखा होना है कि सबका डिप्टी मुख्यमंत्री सरदार सुखबीर सिंह बादल गवर्नर साहब न भी मिलकर आए, बिल्कुल जी, उन्होंने भी शिकायत लाई है पंजाब सरकार की पंजाब के प्रशासन की कि ये ठीक तरीके काम नहीं करते। भारतीय जनता पार्टी का एक डेपूटेशन भी गवर्नर साहब न मिल के आया, उन्होंने भी कहा जी ये सरकार जी है निकम्मी है, लॉ एंड आर्डर कंट्रोल नहीं होंगे, कई गल् अपन वेखनिया पैनगियाँ पिछले समय के जिदे की यह सरकार बनी है लगातार जिहड़ियां वारदातां वधियां हुई हैं। मैं नहीं कहता कि सरकार वारदातां करवा रही है, लेकिन सरकार का जिहड़ा दबदबा होंदा है वह दबदबा किसी हद तक जिहड़ा हैगा वह गैब है, वह दबदबा है नहीं, जो सरकार का दबदबा नहीं होंदा उदों इस किस्म के हालात पैदा होंदे। सिक्योरिटी के मुद्दे को लैके तुसीं देखिया होना कि जदों तृप्त रजिंद्र फतेह जंग सिंह बाजवा की भी सिक्योरिटी घटाई सी, उन्हें बड़ी तेजी नाल ये ऐलान किया कि मेरी सिक्योरिटी क्यों घटाई है, यह तो मैं वापस लै लूँगा, जिन्हें दूजे की घटाई है उन्होंने भी दिती जाए। तो जो पूछा भी तू वापस किमें लै लवेगा, वो कहिंदा जी मैनू जिहड़ी सिक्योरिटी मिली सी वो हाई कोर्ट के हुक्मां मुताबक मिली सी, मेरे फादर नू दहशतगर्दां ने कतल करता सी, उन्हां दे नाल कुछ लोग होर कतल हुए सी, इस करके मैं तो हाई कोर्ट गया सी, ते हाई कोर्ट ने मैनू सिक्योरिटी प्रोवाइड की है, हुण जे ये मेरी सिक्योरिटी घटाउंदे आ जां मेरी सिक्योरिटी वापस लैंदे तो मैं तो इहदे खिलाफ़ हाई कोर्ट जाऊँ। सवेरे उन्हां दा ये ऐलान हुंदा है ते शाम तो पहलां उन्हां दी सिक्योरिटी है जिहड़ी वो जिहड़ी घटाई हुई सी वो पूरी करती सी। सेम पोजिशन जे आपां देखिए तो अकाल तख्त साहब दे जथेदार भाई हरप्रीत सिंह हुणी उन्हां दे नाल भी कीती सी, जो उन्हां दी सिक्योरिटी घटाई तो उन्होंने कह दिता जी आ चको आपकी सारी सिक्योरिटी मैं वापस कर दें, तो बाद दे विच इन्हां ने उन्हां नूं भी अप्रोच किया प्रशासन ने कि जिन्हें जी असी सिक्योरिटी तुहाडी पूरी करती है लै लो, तो उन्होंने कहता सानूं कोई लोड़ नहीं। मेरी कल किसी बंदे नाल गल हो रही थी जो आप खबर डिस्कस की है, उत्थों मैंने उस बंदे ने कहा कि इस वेले श्रोमणी अकाली दल एक किस्म का हाशिए ते जा रहे हैं, श्रोमणी अकाली दल की जिहड़ी लीडरशिप है वो लीडरशिप बेशक लॉ एंड आर्डर की कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करती, लेकिन कुछ लोग अजिहे होंदे है जिन्होंने अपनी लीडर की खुशनुदी हासिल करनी होंदी है, जिन्हां लोगों ने अपनी लीडरशिप के लिए माहौल नूं साजगार बनाउणा हुंदा है। इनकेस उहे जिहा कोई बंदा जां किसी एजेंसी का कोई बंदा जथेदार साहब दे उत्ते अटैक कर दिंदा है
ਤੇ ਉਸ ਸਥਿਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲੂਗੀ ਕਿਵੇਂ? ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਸਾਬਕਾ ਡਿਪਟੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈ ਓਪੀ ਸੋਨੀ, ਓਪੀ ਸੋਨੀ ਨੇ ਪਟੀਸ਼ਨ ਦਾਇਰ ਕਰਤੀ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈ ਕੋਰਟ 'ਚ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਗ੍ਰੇਡ ਸੀ ਇਹ ਹੁਣ ਉਸ ਗ੍ਰੇਡ ਨੂੰ ਘਟਾਤਾ। ਪਹਿਲਾ ਗ੍ਰੇਡ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜੈੱਡ ਪਲੱਸ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਘਟਾ ਕੇ ਜੈੱਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਉੱਧਰੋਂ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦਾ ਕਤਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਸ ਕਤਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖਬਰਾਂ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਨੇ ਕਿਹਨੇ ਘਟਾਈ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਫੋਲੋ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜੇ ਕੋਈ ਅਮਲ ਫੋਲੋ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਨਿਯਮ ਬਣੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕੁਤਾਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਕੁਤਾਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਇਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬਕਾਇਦਾ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਮੰਗੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮਸਲਨ ਤੁਸੀਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਥਰੈਟ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਥਰੈਟ ਆਈ ਹੋਵੇ ਉਹ ਅਪਲਾਈ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਦੋਨਾਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਅਡੋਪਟ ਹੁੰਦਾ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮੰਗੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਥਰੂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਚੈਨਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਆਪਣੇ DGP ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਰਿਪੋਰਟ ਭੇਜਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਫਿਰ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ CID ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਰਿਪੋਰਟ ਮੰਗੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਇੱਕ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿੰਗ ਹੈ, ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਿੰਗ ਹਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਆਫਿਸਰ ਇੰਚਾਰਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਤੇ DSP ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਤੇ SP ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਰਿਪੋਰਟ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਹੋਮ ਸੈਕਟਰੀ ਜਾਂ ਹੋਮ ਸੈਕਟਰੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧ ਦੇ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਸਾਰੇ 'ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਹਨੂੰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦੇਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੇਣੀ ਕਿਵੇਂ ਅਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵਾਪਸ ਲੈਣੀ ਹੈ ਉਹ ਰਿਵਿਊ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਉਹ ਰਿਵਿਊ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਘਟਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਵਧਾਉਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਇਹ ਅਪਲਾਈ ਕਰਤਾ ਕਿ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਕੀ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤਾ, ਨਾਲ ਇਹ ਰੱਫੜ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿ ਆਹ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਖਬਾਰਾਂ 'ਚ ਖਬਰਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈਆਂ ਤਾਂ ਮਾਣਯੋਗ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਖੜਾ ਕਰਤਾ। ਪਟੀਸ਼ਨ ਭਾਵੇਂ ਇਕੱਲੇ OP ਸੋਨੀ ਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਣਯੋਗ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੇਖਾ ਜੋਖਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਕਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਹੈ, ਕੀ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਫੋਲੋ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ। ਇਲਜ਼ਾਮ ਇਹ ਵੀ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵੱਲੋਂ ਫੈਸਲੇ ਲਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਫੈਸਲੇ ਨਹੀਂ ਲਏ ਜਾ ਰਹੇ। ਇਲਜ਼ਾਮ ਇਹ ਵੀ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੀ ਟੀਮ ਫੈਸਲੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹਨੂੰ ਕੀ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਕਰਾਉਣਾ। ਇਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਈ ਸਾਰੇ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕੁਲੈਕਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਕੁਲੈਕਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੜਬੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਿਟਕਟਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਵੈਂਟ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਉਹ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੁਛ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਪਿਛਲੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕੈਪਟਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਜਾਂ ਚੰਨੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਜੇ ਕੇਂਦਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਵੇ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਦਿਆ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਵਿੱਦਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਕੀ ਹੈ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਕੀ ਹੈ, ਸਕੂਲਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਕੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਟੋਟਲ ਪੜਤਾਲ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਸਮਾਰਟ ਸਕੂਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਇਹਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਤਾ ਸੀਗਾ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੇ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਗਲਤ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਰਕਾਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਹੈ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸਰਵੇ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਹੈ ਉਸ ਸਰਵੇ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨੰਬਰ 1 ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨੰਬਰ 1 'ਤੇ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਮਾਡਲ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਰੱਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਮਾਡਲ ਇੱਥੇ ਲਾਗੂ ਕਰਦੇ ਕਿ ਜੀ ਦਿੱਲੀ ਮਾਡਲ, ਦਿੱਲੀ ਮਾਡਲ, ਦਿੱਲੀ ਮਾਡਲ ਤਾਂ ਖੜਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰ ਫੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਪਿਛਾਂ ਰਹਿ ਗਈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੀਜੀ ਪੰਜਵੀਂ ਅਤੇ 8ਵੀਂ 10ਵੀਂ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਕਲਾਸਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਵਾ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਖਬਰਾਂ ਹੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ, ਅਕਾਲੀ ਵੀ ਬੋਲਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ, ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਬੋਲਣਾ ਸੀ, BJP ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਗਏ ਕਿ
तुहाडे मुकाबले दिल्ली के मॉडल के मुकाबले तो पंजाब का मॉडल बढ़ गया। तो हुण इस चीज़ के उत्ते किसी भी मुख्यमंत्री ने मंत्री ने जिमें उत्साह अपने विद्यार्थियों अपने टीचरों कंग्रेजुलेट करना चाहिए था, हौसला अफजाई करनी चाहिए सी, वो नहीं की। हुण इहनू जिहड़ी इह अखबारां दे विच चर्चा हो रही है, इस चर्चा नूं खत्म किवें कीता जावे। इक्को तरीका हुंदा कि इस चर्चा नूं खत्म करन वास्ते उहनूं मुकाबले ते कोई नवीं ईवेंट जिहड़ी उह पेश कर दिओ। ते उह इह कहिंदे कि जिहड़ी आह वारी वारी जिहड़ी हैगी है सिक्योरिटी घटाउण वाली, जिद्दे दी सरकार बणी है तीन चार वारी सिक्योरिटी रिव्यू कर रही है, इह सारा कुछ उहदा करके करदा। नाल तुसीं गल होर देखी होणी है, पिछले दिनां च मिस्टर सुखपाल सिंह खहरा ने एक प्रैस कॉन्फ्रेंस की थी। बिल्कुल जी, उहनां दी प्रैस कॉन्फ्रेंस जिवें मतलब जो उहनां ने गल्लां कहियां सी वह गल् अखबारों के टैलीविजन छपनिया चाहिए सी, प्रसारित होनिया चाहिए सी, लेकिन वह नहीं हुआ। बाद दे विच अगले दिन सुखपाल सिंह खहरा लाइव होंदे ते उन्होंने इल्जाम लाए कि मेरी जी प्रैस कॉन्फ्रेंस इनू साबोताज किया गया, अखबारों के मेरिया खबर की लगन दी सी, अखबारों वाले क्योंकि इश्तहार जा रहे हैं या उन्होंने किसी होर ढंग कोई बेनीफिट मिल रहा है, अखबारों वाले उत्ते प्रैशर बिल्ड किया गया कि तुम आ खबर ना छापो। जिन्हें पत्रकारों ने कोई अजिंह खबर छापिया उन्होंने शंटी होनी शुरू हो गई। अच्छा जी, एक दो मतलब जो है इलैक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकार जिन्होंने कोई तिखे सवाल पूछ ले आम आदमी पार्टी के आगुआ उन्होंने छुट्टी भेजता, जबरी छुट्टी भेजता। ठीक है, कई तो मतलब मेरा ख्याल भी जबरी छुट्टी भेजने का मतलब कि हम तो ज्वाइनिंग की इजाजत नहीं मिलेगी, घर भजा दी है। इस किस्म की गल हो गई। और खहरा साहब का यह कहना सगा कि जी मेरी प्रैस कॉन्फ्रेंस का लाइव चल रहा है स्पोक्समैन अखबार वालों तो बचकारों जाके वह भी बंद करवाता। अच्छा जी, और उन्हें ये नाल टाकरा किया है, मुकाबला किया है एमरजेंसी नाल कि एमरजेंसी के जमाने जो कुछ हों कुछ हूँ होने लग गया, हूँ अनऐलानी एमरजेंसी लगी है। सो मानजोग हाईकोर्ट जो ये मामला गया फिर हाईकोर्ट ने कहा कि सारा लेखा पत्ता पेश करो और दो तारीख न, ये दो तारीख तक है, कल एक तारीख है, परसों दो तारीख है, परसों दो तारीख में सारा लेखा जोखा जरा उन्होंने सामने चला जाऊगा। जी जी जी, इस दे नाल ही अजकल एक सोशल मीडिया उत्ते गल बड़ी चर्चा दे विच है कि जो व्यक्ति धनाड़ ने जा पावरफुल ने वह जे आपकी सुरक्षा खास करके सिक्योरिटी जो निजी रख सकते हैं तो निजी क्यों नहीं रख लेंगे, क्योंकि जड़ा है सरकार है वह हर किसी को तो कहते सिक्योरिटी नहीं दे सकती। नहीं, वो तुहाडी गल बिल्कुल ठीक है, सरकार सिक्योरिटी सारे नहीं दे सकती जी, पर पंजाब पुलिस के प्रबंध भी है। अच्छा जी, पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी अगर कोई बिजनेसमैन लेना चाहता है, अगर कोई ठेकेदार लेना चाहता है, कोई वड्डा बंदा लेना चाहता ले सकता है, वो उन्होंने पे करना पैने। अच्छा जी, पेमेंट करनी पैनी, वो हायर कर सकता है कि जी मैं आ दो, पंजाब पुलिस प्रोवाइड करूगी, सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दूगी, तनखा दे दी उन्होंने जी, तनखा पंजाब सरकार के खजाने चो लेनी है, जिनी तनखा पंजाब सरकार के खजाने के कंस्टेबल एक होमगार्ड में जिन्हों भी मिलनी है वह तनखा जमा करवा दे। जी ये प्रबंध तो है, लेकिन इस प्रबंध में लागू किने करना है? लागू तो सिस्टम ने करना है, सरकार ने करना है, महकमे ने करना लागू कर देन। जिहड़े लिहाजदार लोग होंगे है, लिहाजदार लोगों को सिक्योरिटी दे दी जाती है, बड़े लोग है जिन्होंने लिहाज ध्यान दिती हुई है और उन्होंने रिव्यू करके जिथे रिव्यू करने की लड़ है। जोड़ा ये तुम गल जिक्र किया ये फार्मूला तो है, फार्मूला जो कोई लागू करे तो ही है ना। बिल्कुल जी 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 जी, सो वाकई ही फॉर्मूले जां कह लो कि नीतियां तो बहुत होंदियां पर पॉलिसी नूं लागू नहीं किया जाता। तो इस दे नाल ही जदों आम आदमी पार्टी ने वादे बथेरे किए हुए सी, उहदे विचों एक सीगा कि असीं गैंगस्टरां नूं भी खत्म करांगे, तो आउण सार इन्हां ने फिर गैंगस्टर विरोधी टास्क फोर्स भी बनाई सीगी, पर उहदे बारे की हजे तक नोटिफिकेशन भी आया जां नहीं? जी देखो, आपां इहदी पुष्टि तां नहीं कर सकदे जी कि कोई नोटिफिकेशन कीता कि नहीं कीता, लेकिन यह गल जरूर है कि अपराधिक गतिविधियां नूं नत्थ पाउणा एक वड्डी चुनौती बनिया होया पंजाब सरकार दे लई। और सरदार भगवंत सिंह मान जदों चीफ मिनिस्टर बने है इन्होंने गल कही सी जी असी जिहड़ा एंटी गैंगस्टर जिहड़ा टास्क फोर्स वह बना रहे हैं उन्होंने छोटे शब्दों AGTF कहा जाता है। उहदे बकायदा इन्होंने ADGP इंचार्ज भी लाता, फोर्स भी लाती, उन्होंने DSP वगैरह भी लाता, तो काम भी करी जाते हैं। लेकिन अज के पंजाबी ट्रिब्यून दे विच एक खबर प्रकाशित होंदी है जिहदे विच कहा गया है कि गैंगस्टर विरोधी टास्क फोर्स बारे अजे तक नोटिफिकेशन जारी नहीं होया। अच्छा जी, जे नोटिफिकेशन जारी नहीं होया जिहड़ी टास्क फोर्स काम करदी है फिर उह कदे ते करदी है? अखबार यह गल कहता कि जिहड़ी पुरानी ऑर्गनाइज क्राइम कंट्रोल यूनिट बनी हुई सी जिहड़े उहदे निजमां उन्हां निजमां दे तहत ही सारा कुछ क्लियर है।
जसप्रीत दे बारे वड्डी गल ए है कि जे नोटिफिकेशन जे होगा ता ही काडर दी अलाटमेंट होंदी है। मसलन जे नोटिफिकेशन होगा किन्ना अफसरां दी तैनाती होनी है ये उहदे आधार ते ही होनी है। पुलिस फोर्स नूं किन्ना असला गड्डियां आदि अलाटमेंट होनी है ये जे नोटिफिकेशन होगा ता ही हो। विदाउट नोटिफिकेशन अजिही गल नहीं हो सकती। हुण जे आपां देखिए कि जे एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स है वह टास्क फोर्स अजे बनी नहीं का नोटिफिकेशन होया नहीं कागजा पत्र विदेशों के जोड़े लोग बैठे है अपराध की दुनिया के नाल जुड़े जे उतों अपराध में कंट्रोल करते हैं उन्होंने भारत के वापस लिया बहुत ही जोड़ा है व्डा गोरखतंत्र है उन्होंने लिया नहीं जा सकता। तुम मिस्टर बिक्रम सिंह मजीठी वाले मामले देख लो पिंदी तो सत्ता ना के दो व्यक्ति है जी जिन्हों का जिक्र वार वार जड़िया है रिपोर्टा चाहे वह अपनी ए डी जी पी सिद्धू की रिपोर्ट हो चाहे ई डी दिपोर्टा होना जिक्र आता कि जो होर लोगों की पुछगिछ की गई चाहे भोले की की गई चाहे बिट्टू औलख की पुछगिछ की गई उन्होंने ये जिक्र आता कि वह बंदे पंजाब आए वह आके बिक्रम सिंह मजीठिया मिले है इन्हों के घर इन कहने उत्ते इन सिफारिशों के उत्ते रेस्ट हाउसों के रहे है उन्होंने गड्डिया भी प्रोवाइड की गई उन्होंने सारिया सहूलत दिखाई गई और इन्हों मैरिज के भी आए तस्वीर तक भी पेश जमने आ गई नाल अगली गल कही कि उन्होंने बंद जी इन्होंने बेनीफिट कोई प्रोवाइड करवाए उस बेनीफिट के एवज पैसे देंगे कुछ पैसे जोड़े है इलैक्शन वेले आए भी ये गल गई हूँ क्योंकि भावें बिक्रम सिंह मजीठिया इस वे अंदर है लेकिन इस केस के जी लिंक एविडेंस है वह मिसिंग है। जैन वाले ने कहता पिंदी तो सत्ता जोड़े है पुलिस की कस्टडी जी नहीं आई उन्हों की पुछगिछ नहीं हुई इंटैरोगेशन उन्होंने हुई नहीं कि उन्होंने वो इंटैरोगेशन पूरी हो तो बगैर कानून की शक्ल के बिक्रम सिंह मजीठिया भावें हम अंदर है वो अंडर ट्रायल है अंडर ट्रायल अंदर बैठे है कि उन्होंने कन्विक्शन होगी उन्नी देर कन्विक्शन नहीं हो सकती जिनी देर तक ये सारिया गल् नहीं होंगे तो वो हूँ इंडिया के वापस क्यों नहीं आते इंडिया वापस लिया वास्ते पंजाब सरकार पंजाब की पुलिस अपने वालों कोशिश कर रही है सीधी कोशिश कर नहीं सकते विदेशों गल नहीं कर सकते बिल्कुल इन्हों अपनी फॉरन मिनिस्ट्री लिखना पैना होम मिनिस्ट्री लिखना पैना है होम मिनिस्ट्री तो फॉरन मिनिस्ट्री आपसी तालमेल कर रहे हैं आपसी तालमेल करके उन्होंने जिहड़ियां कौमंतरी संस्थावां उन्होंने इंटरपोल नूं कंट्रोल करना है इंटरपोल ने फिर जी है लुकआउट नोटिस जारी करना है फिर जे मैंबर इंटरपोल के मैंबर है वो मैंबर देश है उन्होंने कार्रवाई करनी भी बहुत वड्डा है गोरखतंत्र है छोटी गल नहीं है उन्होंने बंदियां नूं मतलब जिहड़ा लिया नहीं जा सकता तो जे नोटिफिकेशन ही नहीं होया तो फिर बहुत वड्डी गल है ये बहुत वड्डी कुताही है नोटिफिकेशन क्यों नहीं होया ये कौन जिम्मेवार है ये चीज़ तो देखनी जो तुम नोटिफिकेशन जारी नहीं कर सकते कैबिनेट का फैसला होया वै तो कैबिनेट के फैसले के बावजूद जो अजिहा कुछ नहीं होंदा तो फिर तो यह मतलब बाबा आदम निराला है बदलाव फिर कहदा हो गया बदलाव तो फिर यह हो गया कि पहला कोई जो माड़ा मोटा होंदा सी वो भी नहीं होंदा कल्ले फैसले होंदे है लागू नहीं होंदे ये तुहाड़ी याद होना चन्नी वेले भी होंदे सी चन्नी वेले भी यही होंदा सी कि असीं आ फैसला कर लिया तो हुण भी आउंदा जी असीं आ फैसला कर लिया फैसला हो गया फैसला जिन्नी देर अमल च नहीं आता उन्नी देर वो फैसला कागजा चाहिए जी बिल्कुल जी। सो ये बहुत वड्डा सवाल हुंदा गा क्योंकि जिहड़ियां सरकारां ने वह फैसले कर जांदियां ने जां ऐलान कर जांदियां ने पर जो लागू नहीं हुंदा तां वह किसे काम का नहीं हुंदा गा। तो हुण जिहड़ी आपां आखरी खबर लेनी चाहांगे जी वह ये है कि आम आदमी पार्टी दो जगह इन्हां दी सरकार चलदी है जी दिल्ली दे विच ते पंजाब दे विच दो पर दोने जगह जिहड़ी सेहत हैगी है वह खराब हुई पी है सरकार की क्योंकि जोड़ा पंजाब वाला सेहत मंत्री सीगा पहला वो भी शिकंजे च आ गया तो हुण दिल्ली का जोड़ा सेहत मंत्री है सतेंद्र जैन वो भी ईडी दे जोड़ा है शिकंजे च आ गया जी की मसला है ये नहीं पंजाब वाला सेहत मंत्री ईडी के शिकंजे च नहीं आया जी तो पंजाब पुलिस के शिकंजे च आया जी जी बिल्कुल जी तो पंजाब पुलिस के शिकंजे के किसी होर जरिए नहीं आया वो मुख्यमंत्री साहब ने जिहड़ा उन्होंने जिहड़ी इनफॉर्मेशन मुहैया करवाई गई सी उस इनफॉर्मेशन की जो उन्होंने सेहत मंत्री बुला के पुष्टि कर ली तो मुख्यमंत्री साहब दावा कर दिया कि सेहत मंत्री ने कहा हाँ इस स्टिंग जी आवाज़ मेरी आवाज़ है और कमीशन मंगते सी हर ये कहा गया है कि हर काम कमीशन मंगते सी चाहे वह कंस्ट्रक्शन का काम है टेंडर का काम है कंस्ट्रक्शन वास्ते टेंडर करने पैंदे है चाहे दवाइया की खरीद वास्ते टेंडर करने पैंदे है लेन देन जिहड़ा हर मामले दे विच ही हुंदा है ट्रांसफरां दे विच भी ते नियुक्तियां दे विच भी लेन देन हुंदा रहा है
कमीशन ओहदे विच भी चलदा है। ये गल्लां भी नाल आ गईआं सी कि पंजाब दे सेहत मंत्री ने एक बड़ी भारी भरकम टीम रख ली है, अपने जिहड़े हैगे नाल बंदे रख ले सी, जे वह 203 नंबर कमरे च आप रहिंदे सी ते 204 नंबर कमरे दे विच लैन देन करन वाले जिहड़े विचोले रखे सी जिन्हां दीआं ड्यूटियां लगियां सी ओह रहिंदे सी, उहनां नूं मतलब जिहड़ा 2 नंबर दा कम करन वास्ते अकोमोडेशन भी सरकारी प्रोवाइड की जाती सी। भगवंत सिंह मान दे ध्यान दे विच आ गया, उन्होंने पुछ के काम करता ते बहुत वधिया काम किया, इहदे ते आपां पहला भी कंग्रेजुलेट किया मुख्यमंत्री नूं ते हुण भी करांगे। इस तरीके एक होर मामला बहुत मामला पुराना लटकया जांदा है ते सतिंदर जैन जिहड़े हैगे जी, सतिंदर जैन थोड़े जिहे जिहड़े हैगे साडे विजय सिंगला जी जिहड़े पंजाब दे सिहत मंत्री हुंदे सी, इहनां दे नालों मजबूत है। एक तां इह है कि बड़े तसली अपने भरोसेयोग है अरविंद केजरीवाल साहब दे, दूजी गल जे आपां इहनां कोल देखीए ते इहनां दे कोल महकमा एक नहीं, इहनां कोल कई महकमे है। अच्छा जी, इन्हां दे कोले जिहड़े महकमे दा गल कीती है जी, उद्योग सेहत भी है, उद्योगक मंत्री भी हैगे, बिजली भी है, गृह मंत्री भी है, शहरी विकास ते जल विभाग भी इन्हां दे कोले है। इन्ने महकमे है, आपां कैसे ये कह सकते हैं आपां कि केजरीवाल तो बाद ते मनीष सिसोदिया तो बाद जे कोई मोस्ट पावरफुल वजीर हैगा तां उह है। वैसे केजरीवाल साहब ने महकमा आपके कोल कहिंदे कोई नहीं रखिया, वो तो सिर्फ से सिर्फ मुख्यमंत्री है और सारे महकमे मुख्यमंत्री कोल ही हुंदे, रखने की कोई लोड़ नहीं। जिवें साडे भगवंत सिंह मान उन्होंने बहुते महकमे आपके कोल रखे हुए है, इस गल दे उत्ते भी रौला पै रहा है। जिवें हुण आ जो कुछ है कि पुलिस का मामला इस करके कंट्रोल नहीं हुंदा कि सीएम साहब कोल उन्ना टाइम नहीं हैगा, उन्होंने दूजे महकमे भी संभालने, उन्होंने अपनियां राजसी सरगर्मियां भी चलाउणियां, फिर राजसी सरगर्मियां वास्ते उन्होंने सेवावां बाहर भी लैणियां, जिवें हिमाचल प्रदेश के भी सेवावान उन्होंने लिया जा रही है, गुजरात के भी लिया जा रही है, तो किन्ने महकमे का भार उन्होंने उत्ते पिया होया है। गृह विभाग बहुत वड्डा विभाग है और ये एक बड़े कंपीटेंट जी हैगी है गृह मंत्री की डिमांड करता है। ये पंजाब की रवायत है कि पंजाब के मुख्यमंत्री अपने को ही गृह विभाग रखता है, कल प्रकाश सिंह बादल ने 2 बारी आपके को गृह विभाग नहीं रखा सी, कारण यह कि सुखबीर सिंह बादल ने डिप्टी मुख्यमंत्री बनाता सी, विभाग वो हवाले करता सी तां गृह विभाग जी। हुण इन्ने महकमे उन्होंने कोले सतिंदर जैन होरां कोले, ते सतिंदर जैन होरां दी गिरफ्तारी हुंदी है, गिरफ्तारी भी जिहड़ी जिस केस दे विच हुंदी है वो कहिंदे जी केस बहुत पुराना है। इस गिरफ्तारी दी निखेधी कीती है मनीष सिसोदिया ने, मनीष सिसोदिया कहिंदे है कहिंदे केस तां बणदा ही कोई नहीं सी, 8 साल दा केस कहिंदे तुरिया फिरदा है, 8 साल दे विच कहिंदे इन्हां ने कुछ कीता ही नहींगा, ना कोई चलान पेश कीता, ना गिरफ्तारी कीती है। पिछले समय के कहते पहले इन्होंने बुलाते होंगे सी, बयान वगैरह लेंदे सी, पिछले समय तो बुलाना भी बंद करता सी, इस करके कहते जी इन्हों टारगेट किया गया क्योंकि हिमाचल प्रदेश के जी चोन आ रही है उस चोन के इंचार्ज बनाया गया सतिंदर जैन होर। अच्छा, सतिंदर जैन होरी कहते भी उत्थे बहुत फब के काम कर रहे हैं और इन्हों की बदौलत भारतीय जनता पार्टी की हार कहते संभव है, उत्थे वो हार सकती है, उस हार तो बचने वास्ते भारतीय जनता पार्टी ने ईडी नू इस्तेमाल किया, इनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने उन्हें गिरफ्तार किया, ये उन्हों का इल्जाम है। पर दूजे पासे जे देखिए ईडी ने यह गल कही है, पिछले समय के ईडी ने जैन परिवार से जैन नाल संबंधित कंपनियां की 4.81 करोड़ रुपए की जी जायदाद है उन्हें मनी लॉन्डरिंग केस की जाँच के तहत अस्थाई तौर पर परमानेंटली नहीं, अच्छा स्थाई तौर पर नहीं, अस्थाई तौर पर कुर्क कर लिया, भाव उन्होंने अटैच कर लिया और उन्होंने अटैच करने तो बाद कहते जी इन्हों की पड़ताल बनती सी, लो जी कहते असी चक लिया, मैं इन्हों के खिलाफ चक लिया तो इन्हों कहते गिरफ्तारी करके पेश करना अदालत के। सुशोदिया साहब कहते कहते कोई गल नहीं जी, छेती बहार आ जाएंगे क्योंकि वह सच्चे है। हूँ कई चीज़ा होर गल समझिए सामने आदि, मिसाल के तौर पर आप देखिए साढ़े पंजाब दे विच जिहड़े केजरीवाल साहब है उन्हां दा पंजाब नाल कोई लागा देगा नहीं, ना वो पंजाब दे MLA है, ना वो पंजाब दे MP है, वो आम आदमी पार्टी दे कौमी कन्वीनर है ते दिल्ली दे मुख्यमंत्री है। बिल्कुल जी, पंजाब दे विच जिहड़े दिल्ली नूं जे आप देखिए तो दिल्ली नूं आप ये कह सकते हैं कि वो एक कारपोरेशन है, म्यूनसिपल कारपोरेशन है, क्योंकि बहुत सारे महकमे जो महत्वपूर्ण महकमे उन्होंने को है नहीं, खास करके पुलिस नहीं है उन्होंने पंजाब का जोड़ा है मुख्यमंत्री या पंजाब की जी सरकार है ये एक पावरफुल सरकार है, इस करके पावरफुल सरकार है कि खुद मुख्तियार है,
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਪਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਆਪਦੇ ਸਾਰੇ ਮਹਿਕਮੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟ ਸਬਜੈਕਟ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮਹਿਕਮੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤੇਜਿੰਦਰ ਬੱਗਾ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੇਸ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤਾ ਕੁਮਾਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ 'ਤੇ ਜਾਂ ਕੇਸ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤਾ ਉਹ ਬੀਬੀ ਅਤੇ ਅਲਕਾ ਲਾਂਬਾ 'ਤੇ, ਉਹ ਕਿਸ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਕਿਸ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਰਕਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੌਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਝੂਠੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਏ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਇੰਜਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੇਸ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਲਓ, ਕੇਸ ਵੀ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਤੇਜਿੰਦਰ ਬੱਗੇ ਨੂੰ ਫੜਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਵੀ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਹ 'ਚ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਰੋਕਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਹਰਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ। ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਲੋਅਰ ਕੋਰਟ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਛੱਡਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਫੜ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਕਿ ਇੱਥੇ ਤਾਕਤ ਦੀ ਦੁਰਵਰਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ? ਤਾਕਤ ਦੀ ਦੁਰਵਰਤੋਂ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ, ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਬਹੁਤ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੰਦ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਫਾਂਸੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਹੋਈ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਫਾਂਸੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਉਮਰ ਕੈਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਦੇ 550 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਤਸਵ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਐਲਾਨ ਕਰਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਹਾਅ ਕਰਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਕਰਤਾ ਸੀ। ਸਤਿੰਦਰ ਜੈਨ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਲ੍ਹ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਹੈ, ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਸ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੁਖੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਰਿਵਿਊ ਕਮੇਟੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ। ਉਸ ਰਿਵਿਊ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਮੈਮੋਰੰਡਮ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਮੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਚਾਹੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ, ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਆਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਾਅਰੇ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਰਹੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਪਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਤਾਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤਕੜੇ ਦਾ 70-20-100, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹੈ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਬਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ। ਜੀ ਸੋ ਪਿਆਰੇ ਸਰੋਤਿਓ, ਇਹ ਸਨ ਸ਼ਮਨਦਾਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਹਿੱਸਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਬਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਆਪ ਸਭ ਜੀ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣ ਦਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸ਼ਮਨਦਾਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕੱਲ੍ਹ ਮਿਲਾਂਗੇ ਜੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਚਰਚਾਵਾਂ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖੋ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ ਹੁਣ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ। ਸ਼ਮਾਦਾਨ ਜੀ ਹਾਂ, ਅਕਾਲ ਟਰੱਕ ਐਂਡ ਟ੍ਰੇਲਰ ਸੈਂਟਰ ਵਿਨੀਪੈਗ ਕੈਨੇਡਾ, ਜਿਹੜੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੇਜਰ ਤੇ ਮਾਈਨਰ ਟਰੱਕ ਐਂਡ ਟ੍ਰੇਲਰ ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੈ, DOT ਸੇਫਟੀ ਇੰਸਪੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਸਪੈਂਸ਼ਨ, ਟਾਇਰ ਇੰਸਟਾਲੇਸ਼ਨ, ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਐਂਡ ਡਾਇਗਨੋਸ, ਰੀਬਿਲਡ ਟ੍ਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ, ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਅਲ ਤੇ ਕਲਚ ਜੋਬਸ, ਆਇਲ ਚੇਂਜ, ਹਰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਬੜੀ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ MPI ਅਪਰੂਵਡ ਨੇ, ਔਰ ਹਾਂ ਇਹ ਸੀਜ਼ਨਲ ਸਰਵਿਸਿਸ ਵੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹੈ। 24 ਘੰਟੇ 7 ਦਿਨ ਦੀ ਸਰਵਿਸਿਸ ਲਈ ਤੇ ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਕਾਲ ਕਰੋ 204-469-2000 ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਾਲ ਕਰੋ 204-770-0460। ਓਏ ਮੇਰੇ ਵੀਰ, ਮੈਨੂੰ ਬਸ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦੇ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਟ੍ਰੈਵਲਿੰਗ ਕਰਦਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਰੈਸ਼ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਦਾ ਰਾਜ਼ ਕੀ ਹੈ? ਇਹਦਾ ਰਾਜ਼ ਹੈ ਅਰਲਿੰਗਟਨ ਫਿਊਲ ਸਟਾਪ। ਅਰਲਿੰਗਟਨ ਫਿਊਲ ਸਟਾਪ 1801 ਪਾਇਨੀਅਰ ਸਟਰੀਟ ਹਾਈਵੇ ਐਗਜ਼ਿਟ 208 ਤੇ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਕਾਫੀ, ਫ੍ਰੀ ਫੈਕਸ ਸਰਵਿਸ, ਫ੍ਰੀ ਟਰੱਕ ਪਾਰਕਿੰਗ, ਰੋਟੀ, ਠੇਕਾ, ਲਾਂਡਰੀ, ਸ਼ਾਵਰ ਤੇ ਟਰੱਕਾਂ ਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਮਾਨ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਮਿਲੇਗਾ। ਹੁਣੇ ਕਾਲ ਕਰੋ 360-652-6066 ਯਾਨੀ 360-652-6066। ਇਹ ਦੋ ਲੋਕੇਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੈਕਿੰਡ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਲੋਸਟ ਹਿੱਲ ਟ੍ਰੈਵਲ ਸੈਂਟਰ, 14-814 ਐਲੋਮ ਸਟਰੀਟ, ਲੋਸਟ ਹਿਲਸ। ਫੋਨ ਨੰਬਰ 601-7973-2454। ਟਰੱਕਿੰਗ ਵਾਲੇ ਵੀਰੋ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣੋ, ਟਰੱਕ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਵੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂਅਲ ਜਾਂ ਆਟੋਮੈਟਿਕ, ਕੁਇਕ ਟਰੱਕ ਲਿਊਬ ਚੇਤੇ ਆਹੀ ਨਾ ਰੱਖਿਓ। ਟਰੱਕ ਦੀ ਵਧੀਆ ਸਰਵਿਸ ਲਈ ਕੁਇਕ ਟਰੱਕ ਲਿਊਬ। ਲਓ ਜੀ, ਤੀਜੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਖੋਲਤੀ ਆ, ਐਗਜ਼ਿਟ 579 ਫਰੋਮ ਹਾਈਵੇ 401 ਇਨ ਨੈਪਨੀ। ਆਹੋ ਜੀ, ਕੋਈ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ, ਡਰਾਈਵ ਥਰੂ ਫੈਸਿਲਿਟੀ। ਐਗਜ਼ਿਟ 579 ਫਰੋਮ ਹਾਈਵੇ 401 ਇਨ ਨੈਪਨੀ। ਕੁਇਕ ਟਰੱਕ ਲਿਊਬ, ਦ ਵਨ ਸਟਾਪ ਸ਼ਾਪ। 519-622-0660 ਜਾਂ quicktrucklube.com। QTL, ਬਿਕਾਜ਼ ਵੀ ਕੇਅਰ। Quick Truck Lube!
जी हाँ, अकाल ट्रक एंड ट्रेलर सेंटर विनिपेग कैनेडा जेडे हर तरह दी मेजर ते माइनर ट्रक एंड ट्रेलर रिपेयर कर दी है, डीओटी सेफ्टी इंस्पेक्शंस कर दी है, ए हर तरह दी ब्रेका दे काम तो लेके सस्पेंशन, टायर इंस्टॉलेशन, इलेक्ट्रिक एंड डायग्नोस, रीबिल्ड ट्रांसमिशन, डिफरेंशियल ते क्लच जॉब्स, ऑयल चेंज, हर एक काम बड़ी तसल्ली नाल करदे हैं जी। ए MPI अप्रूव्ड ने और हाँ, ए सीजनल सर्विसेज भी प्रोवाइड करदे हैं। 24 घंटे 7 दिन दी सर्विसेज लई ते वधेरे जानकारी लई कॉल करो 204-409-2000 या फिर कॉल करो 204-777-0